क्या बच्चे भी इसका शिकार होते हैं? देखिए, ये सब कुछ हमारा सांस स्लीप एपने की ट्रबल हमेशा बचपन से ही शुरू होती है। ये जनरली एडिनॉइड और टॉन्सिल के रूप में ये शुरू होती है। तो अगर आपके बच्चे को कभी भी कोई भी ग्रेड 3 एडिनॉइड्स टॉन्सिल्स का ओपिनियन दिया गया है, को ऐसा लग रहा है कि नहीं ये चीज़ ठीक नहीं हो रही है, माउथ ब्रीदिंग कर रहा है और कई बार चोकिंग भी हो रही है, बेड वेटिंग भी हो रही है, बच्चा बार बार हिल रहा है, तो ऐसे केसेस में एक ENT सर्जिकल ओपिनियन जरूर लीजिए। आप उसको पीडियाट्रिक स्लीप एपनिया कहते हैं।